मेरे पास आ गया है ओ हु, लेट्स अनबॉक्स दिस। Wow! तो मैंने पेपा पिग ट्रेस कर लिया है और अब फटाफट आउटलाइन करना स्टार्ट कर दिया है। दीदी तुम व्हाइट टोन को पेपा पिग पाउडर बना रही हो। छोटी मैचिंग। फिर मैंने पिंक लेके पेपा पिग की बॉडी कलर कर दी और डार्कर शेड लेके उसके कपड़े, और अब पिगू के फीचर्स एनहांस हो रहे हैं। चलो जल्दी से कमेंट में अपना फेवरेट कार्टून बता दो। और ये